गाइस ये हम लोग हैं इस वक्त 7 के पास दादू 7 रोड पे, और इस जगह को कहते हैं कलंदरी गार। ये कितना दूर होगा 7 से? जी 8-10 किलोमीटर यहाँ से तकरीबन 7 हम अगर जामशोरों की तरफ जाएं तो तकरीबन 10 किलोमीटर 10 किलोमीटर है। और ये हम लोग जब जा रहे थे तो मुझे बताया था मेरे साथ जो दोस्त थे कि यहाँ पे इस वक्त बाहर 45 डिग्री टेम्परेचर, और आप देखें कि यहाँ पे लोग सोए हुए हैं इस केव में, और बिल्कुल मैं खुद फील कर सकता हूँ यहाँ बाकायदा ठंडी, ऐसे जैसे 20-22 डिग्री का जब एसी होता है ना उस तरह की ठंडी हवा आ रही है। तो कभी भी अगर आप गुजरें, आपका दादू या इस से गुजर हो रूट से, तो आप इसके ऊपर ज़रूर रुक सकते हैं। साईं थोड़ा सा बताएं ये कि किस तरह यहाँ होता है जी कैसे होता है? सिंधी में ॿुधायो त हवा कीअं थी अचे? हवा वधी हार्ड थींदो आहे न, गर्मी घणी थींदी आहे त पोइ ही हवा माना घणी थी अचे। ठीक है। जीअं सियारो ईंदो आहे त पोइ हवा घटि। अच्छा इन हिसाब उबो सां थो कमु आहे। गर्मी, हा गर्मी जी मौसम में ऐं जेतिरी ॿियो ॿुधायो त गर्मी हेठां हवा थी ईंदी आहे, थो मथां न ईंदी आहे, न हेठां? अंदरां ईंदी आहे। अच्छा नंढा नंढा सोरा अच्छा, उन्हनि में और ये सर्दियों में क्या ज़्यादा ठंडी हो जाती है? सर्दियों में गर्म। सर्दियों में गर्म हो जाती है। गर्म। अच्छा, तो ये एक ही गार है या आगे पीछे कोई और भी है गार? न ॿिया बि नंढड़ा आहिनि, टोटाटा किथे रस्ते सां आहिनि थोरा थोरा। तो आगे छोटे छोटे और भी हैं, हाँ। उनमें भी ऐसी सूरत हाल है? हाँ, इहा अच्छा, चले बहुत शुक्रिया। इसको कलंदरी गार कहते हैं। कलंदरी गार। और यहाँ से 10 किलोमीटर है 7, और दादू तो कितना किलोमीटर है यहाँ से? ये 55-60 हो जाएगा। अच्छा, तो थोड़ा सा बाहर से भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये पीछे से माउंटेन मैं आपको दिखाता हूँ जिसके अंदर ये बनी हुई है। ये पहाड़ है ना, और ये देखें इस पहाड़ के अंदर यहाँ मस्जिद भी है। अगर आपको स्टॉप हो तो आप नमाज भी पढ़ सकते हैं, और चाय भी शायद आपको मिलेगी। ये कुदरती एयर कंडीशन सिंधी में लिखा हुआ, तो ये है। दोबारा कभी आपका गुजर हो इस रूट के ऊपर 7 दादू में, तो यहाँ आप ज़रूर रुकें, आपको बहुत मज़ा आएगा। मैंने भी जाते हुए इतना मैं समझा था कि शायद इतना ना हो, लेकिन इट्स रियली अनबिलीवेबल जिस तरह की ठंडी हवा है और सारा कुछ है अंदर। थैंक यू वेरी मच। चौधरी महमूद, सेल नंबर 0333655544। Guys, besides traveling, as you can see the numerous places I have been over the past few years, I deal in real estate, especially construction. Our company, Max Builders, builds high-end houses on turnkey basis in Barrier Town, Rawalpindi and Islamabad. Guys, you can also contact me if you want on installments, shops and apartments in Barrier Town. I'll be glad to help. Guys, if you liked the video, hit the like button and also subscribe our channel Pakistan Travel Diaries. Thanks for watching.